यहाँ कुछ और, हाँ कुछ और तरह के फूल हैं यहाँ पे। ये देखिए, ये थोड़े पिंकिश फ्लावर्स हैं। और वैसे तो बहुत वैरायटी है यहाँ पे फूलों की। ये पास चलते हैं। रुक जा, बस यहाँ से कर। आज इधर इधर आया है। ना ये देखिए, ये भी काफ़ी सुंदर फूल लग रहे हैं। वहाँ थोड़े डिस्टेंस पे आपको वाइट कलर के नज़र आ रहे हैं। बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर। बच्चे भी इंजॉय कर रहे हैं इन फूलों को।